नमस्कार दोस्तों। हार्ट्रो ने एक लंबा इंतजार खत्म किया है कि जुलाई 2021 के बाद जो कलर्स के लिए एससीटीसी टाइपिंग टेस्ट होता है वो अभी फरवरी के महीने में निकाला है। तो एससीटीसी हार्ट्रोन डॉट इन की जब वेबसाइट पे हम जाते हैं तो वहां पर जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट दी गई है 7 फरवरी से लेकर 15 फरवरी तक। तो ये समय दिया गया है ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए। और जो ई एडमिट कार्ड डाउनलोड का जो डेट दी गई है वो 22 फरवरी है। इसका मतलब है कि मार्च के महीने में आपका जो कंप्यूटर टेस्ट या जिनका एग्जाम्पशन है उनका टाइपिंग टेस्ट मार्च के महीने में होने वाला है। 22 फरवरी को ई एडमिट कार्ड डाउनलोड होंगे, उससे पहले कैंडिडेट को ऑप्शन दी जाएगी कि आप किस एरिया को सेलेक्ट करना चाहते हैं एग्जाम के लिए। तो अंबाला और गुरुग्राम दो जगह ये एससीटीसी के टेस्ट होंगे। तो इसके लिए जो कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड किया गया है, अगर किसी की कोई क्यूरी है तो इस कॉन्टैक्ट नंबर पर बात कर सकता है। तो कैंडिडेट्स को सेलेक्ट करना होगा कि जहां वो टाइपिंग टेस्ट या जो कंप्यूटर टेस्ट एग्जाम्पशन जिनका नहीं है वो कहां देना चाहते हैं। तो ये ऑप्शन दी गई है। तो पहली बार ऐसा हुआ है कि ये कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड किया गया है। इससे पहले हार्ट्रोन ने जितने भी टेस्ट लिए हैं एससीटीसी के, उनमें ऐसी सुविधा प्रोवाइड नहीं की गई थी। प्रोस्पेक्टस के डाउनलोड की ऑप्शन दी गई है। तो चलिए हम इस प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड करते हैं कि इसमें क्या डिटेल दी गई है। तो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। स्कीम ऑफ द टेस्ट, इसमें बताया गया है कि एससीटीसी वुड कंसिस्ट ऑफ 2 पेपर्स, 2 पेपर होंगे। तो जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप ऑनलाइन जो टेस्ट होगा उसमें 50 क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें जो पास परसेंटेज है वो 50% होगी। और जो क्वेश्चंस होंगे उनके टॉपिक्स दिए गए हैं, जो हम पहले एक वीडियो बना चुके हैं। पूरी डिटेल आप वहां पर देखना चाहे तो देख सकते हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है कि उसमें पूरा सिलेबस दिया गया है कि आपका एससीटीसी जगह जो कंप्यूटर टेस्ट है ऑनलाइन उसमें क्या क्या टॉपिक्स होंगे। पार्ट 2 में जो टाइपिंग के बारे में बताया गया है कि आपकी टाइपिंग स्पीड इंग्लिश में 30 वर्ड्स और हिंदी में 25 वर्ड्स पर मिनट काउंटिंग होगी। ड्यूरेशन ऑफ टाइपिंग टेस्ट विल बी 5 मिनट्स, की 5 मिनट मिलेंगी टाइपिंग के लिए। और जो कैंडिडेट टाइपिंग इंग्लिश या हिंदी या फिर दोनों में दे सकता है उसके लिए आपके पास ऑप्शन होगी। लैंग्वेज का जो सिलेक्शन है आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय करेंगे। हिंदी टाइपिंग टेस्ट है वो कृति देव 10 फॉन्ट होगा, उसमें आपका टाइपिंग टेस्ट होगा हिंदी का। पार्ट 2 उन्हीं कैंडिडेट्स के लिए होगा जो पार्ट 1 को क्वालिफाई कर देंगे या फिर जिनका एग्जाम्पशन है और जो नोटिफिकेशन 19/9/2019 का है उसके तहत जिनका एग्जाम्पशन है वो पार्ट 2 यानी कि टाइपिंग टेस्ट देंगे। टाइपिंग स्पीड कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पर उन्होंने फॉर्मूला दिया गया है कि जो 5 स्ट्रोक्स का है वो 1 वर्ड काउंट किया जाएगा। तो जो टोटल स्ट्रोक होंगे उसको 5 से भाग कर देंगे तो आपकी जो वर्ड्स कितने टाइप हैं वो आ जाएंगे। 5 मिनट का समय दिया गया है, इसलिए टोटल वर्ड्स जो टाइप होंगे उसको 5 से भाग कर देंगे तो आपकी ग्रोस स्पीड आएगी। तो जितनी गलतियां होंगी वो माइनस कर दी जाएंगी, तो आपकी जो नेट टाइपिंग स्पीड है वो आ जाएगी। इसको एक एग्जाम्पल लेके समझाया गया है कि अगर 1200 स्ट्रोक्स अगर टाइप किए जाते हैं 5 मिनट में और 10 गलतियां अगर होती हैं किसी कैंडिडेट की, तो टाइपिंग स्पीड कैलकुलेट करने का जो तरीका है वो ये रहेगा कि 1200 स्ट्रोक्स और 5 स्ट्रोक का एक वर्ड काउंट कर दिया तो 1200 को 5 से भाग करेंगे तो 240 वर्ड्स हो गए। और जब ग्रोस टाइपिंग स्पीड 240 आ गई, इसको 5 मिनट का समय दिया था इसलिए 5 से फिर भाग करेंगे तो 48 ग्रोस स्पीड वर्ड्स पर मिनट आ जाती है। गलतियां 10 की हैं इसलिए 10 गलतियों के 10 वर्ड पर मिनट माइनस कर दी जाएगी स्पीड। तो यहाँ पर जो नेट स्पीड 48 आई थी उसमें से 10 माइनस करने के बाद 38 वर्ड्स पर मिनट बचते हैं जो नेट टाइपिंग स्पीड आएगी।
या टोटल कहें कि 5 स्ट्रोक का एक वर्ड काउंट करते हैं और 5 मिनट का समय दिया है, इसलिए जो टोटल स्ट्रोक्स हैं 1200, उसको हम सीधा 25 से भाग कर देंगे और मिस्टेक्स माइनस करेंगे तो जो नेट स्पीड टाइपिंग आएगी वो 38 वर्ड्स पर मिनट इस क्वेश्चन के जो एग्जाम्पल दिया गया है उसके हिसाब से होंगी। शेड्यूल ऑफ टेस्ट, तो जो ऊपर टाइपिंग टेस्ट और कंप्यूटर टेस्ट पॉइंट नंबर 3 में बताया था, वो आपका हार्ट्रॉन मल्टी स्किल डेवलपमेंट जो गुड़गांव में उद्योग विहार ये सेक्टर 20 में पड़ता है और बस स्टैंड से 11 किलोमीटर की दूरी पर रहेगा। अंबाला वाला जो नियर आईओसी डिपो अंबाला कैट में है, ये शास्त्री नगर अंबाला सदर, वहां पर ये अंबाला कैंट बस स्टॉप से मात्र 2 किलोमीटर की दूरी पर रहेगा। लेकिन गुड़गांव वाला 11 किलोमीटर दूर पड़ता है गुड़गांव बस स्टैंड से। तो ये सेंटर दिए गए हैं दोनों। कैंडिडेट्स अपनी जो प्रेफरेंस है वो वेन्यू के लिए वो दे सकते हैं कि अंबाला या गुरुग्राम में जहां पर भी ये टेस्ट देना चाहें। तो ये जो वेन्यू है ये डिपेंड करेगा कैपेसिटी या अवेलेबिलिटी जो सीट की है। डेट और टाइम वेन्यू की जो टेस्ट है वो ई एडमिट कार्ड में मेंशन कर दी जाएगी और किसी भी इंडिविजुअल को ये कम्युनिकेट नहीं किया जाएगा कि ये टाइपिंग टेस्ट है। इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो आपको heartronservices.com को विजिट करना होगा। वो कम्युनिकेशन उसके ऊपर दिया गया है। तो हार्ट्रॉन किसी को पर्सनली कम्युनिकेशन नहीं करेगा। किसी को एग्जाम की जो डेट या जो आपका ई एडमिट कार्ड में मेंशन होंगी वो सब चीजें आपको पर्सनली देखनी होंगी। heartronservices.com जो हार्ट्रॉन की एक वेबसाइट है उसके ऊपर SCTC से रिलेटेड जो सर्विसेज जो टैब है इसमें आप SCTC को क्लिक करेंगे तो SCTC से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशंस हैं वो यहाँ पर शो होंगी कि आपका SCTC 2 पार्ट का है, इसके जो प्रोस्पेक्टस है, सिलेबस है, SCTC का जो रिजल्ट है या जो टेस्ट शेड्यूल किए गए हैं, तो सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। एप्लीकेशन का जो प्रोसीजर है यहाँ पर बताया गया कि आपको ऑनलाइन करना है और जो सेव ऑप्शन करते रहें, प्रीव्यू ऑप्शन और फाइनल सबमिशन से पहले आप अपने जो डिटेल्स हैं वो अच्छे से चेक कर लें। एडिट या अपडेट ऑप्शन आपको मिलेगी, उसमें जो बदलाव करने हैं। और जिनका कंप्यूटर टेस्ट प्लस टाइपिंग टेस्ट है उनकी फीस 590 रुपए रहेगी और जिनका एग्जम्पशन है उनकी 354 रुपए फीस रहेगी वो एप्लीकेंट के लिए। ये पेमेंट जो गेटवे से होती है इसलिए इस फीस के ऊपर कुछ चार्जेस भी लगेंगे, तो 590 वाली तकरीबन 610 रुपए के आसपास आपको पड़ेगी क्योंकि पेमेंट गेटवे इसके लिए चार्ज लेता है। वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स कि जब कैंडिडेट एग्जामिनेशन लैब में एंट्री करता है तो उनको अपना आइडेंटिटी कार्ड दिखाना होगा और अगर कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट में एग्जम्पशन है तो वो ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेकर जाना होगा। एग्जम्पशन क्लेम करने के लिए ओरिजिनल सर्टिफिकेट चाहिए और बाकी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो ओरिजिनल प्लस फोटोकॉपी ऑफ द डॉक्यूमेंट एंड आधार कार्ड एट द टाइम ऑफ टेस्ट, इन चीजों की वहां पर जरूरत होगी। जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके हैं वो ओरिजिनल प्लस जेरोक्स साथ में रखें, टेस्ट के समय पर इनकी जरूरत पड़ेगी। वेरिफिकेशन के लिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है और हार्ट्रॉन बायोमेट्रिक अटेंडेंस भी ले सकता है। वो कहता है कि ये इससे SCTC एग्जाम में ट्रांसपेरेंसी रहेगी कि एक्चुअल कैंडिडेट्स ने ही ये टेस्ट दिया है। रोल नंबर एंड सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन कि आपके जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने के बाद ये एंट्री होगी और जो टेस्ट होगा वो दोनों जगह बताई गई है कि गुरुग्राम और अंबाला कैंट में होंगे। डू नॉट सेंड द एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट आउट बाय पोस्ट कि जो आपने ऑनलाइन अप्लाई किया है उसका प्रिंट ले लें और जब आपका ई एडमिट कार्ड डाउनलोड स्टार्ट होगा तो वो डाउनलोड कर लें। इन चीजों की रिक्वायरमेंट होगी। आपको फिजिकली एप्लीकेशन फॉर्म भेजने की जरूरत नहीं है। एप्लीकेशन फॉर्म में जो एम्प्लॉय के ऑफिस से वेरिफिकेशन सेक्शन में ऑफिसर के साइन होंगे, ड्यूली साइंड एंड स्टैम्प्ड ऑफ द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी योर ऑफिस एट द टाइम ऑफ अपीयरिंग ऑफ द टेस्ट कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म में अगर आपके जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के आपके ऑफिस के साइन या मोहर नहीं है तो आपको एंटर नहीं करने दिया जाएगा। ऑफिस का एंडोर्समेंट
या डाक या जो डिस्पैच नंबर जो लगता है वो विद डेट होना जरूरी है एप्लीकेशन फॉर्म में। ये लास्ट टाइम बड़ी समस्या आई थी कि गुरुग्राम में जब कैंडिडेट्स पहुंचे तो उन्होंने ये डिस्पैच नंबर या जो एंडोर्समेंट नंबर कहें वो नहीं लगाया था, क्योंकि जब लास्ट टाइम जुलाई 2021 में ये एससीटीसी टेस्ट हुआ था तो इन्होंने ये पहली बार मांगा था कि एंडोर्समेंट या डिस्पैच नंबर लगा होना जरूरी है। उससे पहले हार्ट्रॉन ये नहीं लगवाता था। तो इन चीजों का ध्यान रखें कि कंपिटेंट अथॉरिटी का सिग्नेचर, स्टाम्प और एंडोर्समेंट नंबर विद डेट आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसके ऊपर लगेंगे। ई एडमिट कार्ड आपका जो डाउनलोड होगा वो लेकर जाना है। सेम एप्लीकेशन फॉर्म, उसमें आपके पास एक फोटो लगाने के लिए जगह होगी तो उसको भी अटेस्ट करवाना जरूरी है। आप अपनी कंपिटेंट अथॉरिटी से अटेस्ट करवा लें। द एग्जाम डेट ऑफ द कैंडिडेट कैन नॉट बी चेंज्ड अंडर एनी सर्कमस्टांसिस। जुलाई 2021 में जब गुरुग्राम में पहली बार ये टेस्ट हुआ था उस वक्त काफी इश्यूज आए थे कि किसी कैंडिडेट का अगर सिग्नेचर नहीं हुआ था कंपिटेंट अथॉरिटी का तो वो वापस गए थे तो उनको डेट फिर से दे दी गई थी एक एप्लीकेशन प्रोवाइड करने के बाद कि मेरी ये समस्या है, तो उनको तो डेट प्रोवाइड कर दी गई थी। लेकिन अब की बार नोटिफिकेशन में क्लियर लिख दिया है कि आपकी जो डेट ऑफ एग्जाम है वो चेंज नहीं होगी। इश्यूएंस ऑफ सर्टिफिकेट में बताया है कि जो एम्प्लॉय पेपर 1 और पेपर 2 दोनों को जो पास कर लेगा या जिसका पेपर 1 में एग्जम्पशन है वो पेपर 2 यानी कि टाइपिंग टेस्ट क्लियर कर लेता है तो उसको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाता है टाइपिंग टेस्ट का। पेमेंट ऑफ फी के बारे में बताया कि 590 रुपए जो चार्ज होंगे जिनका कंप्यूटर टेस्ट और टाइपिंग है, और 354 रुपए अगर पार्ट 2 अकेला है टाइपिंग सिर्फ है तो उनके लिए 354 रुपए दिए गए हैं। जब आप ये पेमेंट करेंगे तो बैंक चार्जेस, अगर आप डेबिट कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं तो कोई चार्ज नहीं होगा, क्रेडिट कार्ड से भी कोई चार्ज नहीं है। लेकिन जब इंटरनेट बैंकिंग जब आप पेमेंट करेंगे तो तकरीबन 10 से 12 रुपए आपका चार्ज का बताया गया है जो पेमेंट गेटवे चार्ज करेगा। तो ये अलग अलग बैंकों पे डिपेंड है कि कौन से बैंक से आप पेमेंट कर रहे हैं, तो ये चार्जेस उसी के हिसाब से अलग अलग भी हो सकते हैं। इफ द सिग्नेचर और फोटोग्राफ ऑफ द एप्लीकेंट डिड नॉट मैच एट द टाइम ऑफ द टेस्ट, तो उस कैंडिडेट का फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा अगर फोटो या सिग्नेचर मैच नहीं होता है। तो हार्ट्रॉन ने जो डॉक्यूमेंट्स मंगवाए हैं उसमें एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट, ई एडमिट कार्ड होगा जो ड्यूली फिल्ड सेक्शन रहेगा, वेरिफिकेशन सेक्शन बाय द ऑफिस ऑफ द एम्प्लॉय। इससे पहले हार्ट्रॉन ने इतनी डिटेल में कभी भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं की थी कि प्रोस्पेक्टस में इतनी जानकारी दी गई थी कि उनको क्या रिक्वायरमेंट होगी, क्या क्या आपको लेकर जाना है। अगर आपका एग्जम्पशन है तो आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट तो लेकर जाना, साथ में जेरोक्स भी लेकर जानी है। सेल्फ अटेस्टेड कॉपी ऑफ द पासिस कोर्सेज अगर आपका एग्जम्पशन है तो। द प्रिंटेड फोटो लेटेस्ट ऑन द एप्लीकेशन फॉर्म ऑफ द कैंडिडेट शुड आल्सो बी ड्यूली अटेस्टेड बाय द डिपार्टमेंट और ऑर्गेनाइजेशन कंपिटेंट अथॉरिटी। एंडोर्समेंट नंबर एंड डेट ऑफ द डिपार्टमेंट, जो आपका एंडोर्समेंट होगा नंबर वो विद डेट होना चाहिए। ये चीजें आपको टेस्ट के समय पर प्रोवाइड करनी होंगी, अदरवाइज आपको टेस्ट में अलाउ नहीं किया जाएगा। एप्लीकेशन फी है वो नॉन रिफंडेबल है। री इवेल्युएशन की जो फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है हार्ट्रॉन वो आपको विद इन 15 डेज ऑफ द डिक्लेरेशन ऑफ द रिजल्ट करनी होती है। इसके लिए 150 रुपए डिमांड ड्राफ्ट या ऑनलाइन पेमेंट आपको हार्ट्रॉन को करनी होती है। अगर आपको री इवेल्युएशन की अगर टाइपिंग पेपर जो है उसकी कॉपी चाहिए तो उसके लिए आपको 250 रुपीज की पेमेंट करनी होगी। इसके बाद आपका सिलेबस आ जाता है जिसकी हम पहले ही वीडियो बना चुके हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो sctchartron.in वेबसाइट पर जाएंगे तो वहां पर जो अप्लाई ऑनलाइन ऑप्शन दी गई है वहां क्लिक करेंगे तो 7 फरवरी से आपके लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो दिखाई देना शुरू हो जाएगा। अभी तो वेट फॉर द न्यू ओपनिंग्स आया हुआ है क्योंकि अभी ये एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुई है। तो दोस्तों ये इंफॉर्मेशन थी SCTC जो अभी फरवरी महीने में अप्लाई किया जाएगा। आप अपनी तैयारी जोर शोर से शुरू कर दीजिए। जिनका एग्जाम्पशन नहीं है
कंप्यूटर टेस्ट का। तो उसके लिए वीडियोज प्रोवाइड की गई हैं। एक सीरीज है कि टॉपिक वाइज जो सिलेबस में दिया गया है उसी के हिसाब से वीडियो प्रोवाइड की गई है, तो टॉपिक वाइज अपनी वीडियोज आप देख सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए और आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू।